राधे राधे दोस्तों। आज की कहानी है जिद पर यदि आप अड़ जाएं तो कोई काम मुश्किल नहीं होता है। तो चलिए जल्दी से कहानी शुरू करते हैं। एक दिन की बात है, जंगल में रहने वाली एक भूखी चिड़िया भोजन की तलाश में निकली। उड़ते उड़ते वह एक खेत में पहुंची। वहां से उसने एक चावल का दाना चोंच में दबाया और अपने घोंसले में लौटने लगी। जंगल दूर था। रास्ते में आराम करने के लिए वह एक लकड़ी के खूंटे पर बैठ गई। अचानक उसके मुंह से चावल का दाना गिरकर लकड़ी के खूंटे के छोटे से छेद में घुस गया। छेद से चावल निकालना चिड़िया के बस की बात नहीं थी। वह परेशान हो गई और सोचने लगी कि अब वह क्या करे। कुछ देर सोचने के बाद उसने सोचा क्यों न बड़ई की सहायता ली जाए। वह अपनी कुल्हाड़ी से लकड़ी के खूंटे को चीर देगा तो उसका चावल का दाना निकल जाएगा। वह उड़कर बड़ई के पास गई और बोली, बड़ई बड़ई खूंटा चीर, खूंटा में मारा दाल बा, का खाई का पी का लेके परदेस जाई। बड़ई ने चिड़िया को भगाते हुए कहा, मेरे पास समय नहीं है। एक चावल के दाने के लिए मैं खूंटा नहीं चीरूंगा। चल भाग यहाँ से। बड़ई के द्वारा सहायता न करने के कारण चिड़िया उदास हो गई और राजा के पास पहुंची। राजा से बड़ई की शिकायत करते हुए वह बोली, ओ राजा राजा, बड़ई के डंडा मार, बड़ई खूंटा ना चीरे, खूंटा में मारा दाल बा, क्या खाऊं क्या पीऊं क्या परदेस लेके जाऊं। चिड़िया की शिकायत सुनकर राजा बोला, मैं राज्य का राजा हूँ, मेरे पास राजपाट का बहुत सारा काम है। तेरे एक दाने के लिए मैं बड़े को क्यों मारूं। भाग यहाँ से। राजा द्वारा भगा देने से दुखी चिड़िया सांप के पास पहुंची और बोली, सांप सांप राजा को डस। राजा बड़ई को डंडा न मारे, बड़ई खूंटा न चीरे, खूंटा में मारा दाल बा, क्या खाऊं क्या पीऊं क्या लेके परदेस जाऊं। सांप ने भी चिड़िया को मना कर दिया और कहा, अभी मेरे सोने का समय है, मुझे परेशान मत कर, भाग यहाँ से। सांप की बात पर चिड़िया चिढ़ गई और लाठी के पास पहुंची। लाठी से वह बोली, लाठी लाठी सांप मार, सांप ना राजा डस, राजा ना बड़ई डंडा मारे, बड़ई ना खूंटा चीरे, खूंटा में मारा दाल बा, का खाऊं क्या पीऊं क्या लेके परदेस जाऊं। लाठी ने भी चिड़िया को डांट कर भगा दिया। गुस्सा होकर चिड़िया आग के पास गई और बोली, आग आग लागा लाभ, लाठी न सांप मारे, सांप न राजा डसे, राजा न बड़ई डंडा मारे, बड़ई न खूंटा चीरे, खूंटा में मारा दाल बा, का खाई का पी क्या लेके परदेस जाई। आग ने भी उसे भगाकर कहा, एक छोटे से दाने के लिए मैं लाठी को जलाऊं, मैं ऐसा नहीं करने वाली, चल भाग यहाँ से। चिड़िया बहुत दुखी हो गई। भूख से उसका बुरा हाल होने लगा। उसे लगा कि शायद आज वह भूखी ही रह जाएगी। उड़ते उड़ते वे नदी के पास लगे पेड़ के पास पहुंची और एक डाली पर बैठकर रोने लगी। उसे रोता देखकर नदी को उस पर दया आ गई। उसने उससे रोने का कारण पूछा। चिड़िया ने उसे सारी बात बताई और कहा, नदी नदी आग बुझाओ, आग डंडा न जलावे, डंडा सांप न मारे, सांप राजा को न डसे, राजा बड़ई को डंडा न मारे, बड़ई खूंटा न चीरे, खूंटा में मारा दाल पा, का खाई का पी काले परदेस जाई। नदी उसकी सहायता करने के लिए तैयार हो गई और आग को बुझाने के लिए आगे बढ़ गई। चिड़िया के साथ नदी को पास आता देखकर आग भयभीत हो गई और चिड़िया से कहने लगी, चिड़िया रानी, मैं लाठी को जलाने जाता हूँ, नदी को कहो कि वो वापस लौट जाए। नदी वापस लौट गई। आग चिड़िया के साथ लाठी को जलाने आगे बढ़ी। आग को देखकर लाठी डर गया और चिड़िया से बोला, आग को रोको चिड़िया रानी, मैं अभी सांप को मारने जा रहा हूँ। आग वापस लौट गई। लाठी चिड़िया के साथ सांप को मारने आगे बढ़ी। लाठी को अपनी ओर आता देखकर सांप बोला, चिड़िया रानी रुको, मैं राजा को डसने के लिए जाता हूँ। वह चिड़िया को देखकर राजा के महल पहुंचा। सांप को देखकर राजा भी डर गया और चिड़िया से बोला, चिड़िया रानी सांप से कहो कि मुझे ना डसे, मैं अभी बड़ई को बुलाकर उसको खूंटा चीरने को कहता हूँ। सांप वापस चला गया। राजा ने बड़ई को बुलाया और लकड़ी का खूंटा चीरकर चावल का दाना निकालने को कहा। राजा का आदेश मानकर बड़ई कुल्हाड़ी लेके लकड़ी के खूंटे के पास पहुंचा और उसे चीरने के लिए जैसे ही कुल्हाड़ी उठाई, उसे कुल्हाड़ी उठाता देखकर खूंटे ने कहा, बड़ई भाई मुझे मत चीरो, बस मुझे उल्टा कर दो, चावल का दाना निकल जाएगा। बड़ई ने लकड़ी के खूंटे को उल्टा कर दिया। चावल का दाना छेद से बाहर निकल गया। चिड़िया दाना चोंच में दबाकर खुशी खुशी अपने घोंसले में लौट गई। हिम्मत बिना हारे प्रयास करते रहने से सफलता अवश्य मिलती है। कहानी पसंद आती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर फर्स्ट बार हैं तो पिटारा अनंत कहानियों को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगली न्यू कहानी के साथ। सभी को धन्यवाद।